हेलो गाइस, मेरी गोल्डी आप सभी लोगों को अस्सलाम वालेकुम। जो लास्ट वीडियो बनाई थी वो यार जो है आपको उसमें बड़ा मज़ा आया होगा, लेकिन आज हमारे चैनल की एक जैसे हमने एक दफ़ा पेट बिग हम लेके आए थे, उनकी बनाई थी पहली दफ़ा। इस तरह करके तो बड़ी बड़ी व्लॉग्स कुछ होते हैं हमारे, ज़्यादातर तो नहीं लेकिन कुछ हैं। तो आज एक बहुत बड़ा व्लॉग आने लगा क्योंकि भाई आज मैं गया था ज़रा बट अंकल के पास। मेरे वो अंकल हैं, मेरे अंकल नहीं है, मतलब एक अंकल है, उनका नाम है बट अंकल, उनका बट ब्रोज उनकी शॉप का नाम है। तो वो जो है ना, बट ब्रोज नहीं बट बड्स उनका नाम है शॉप का। तो वो जो है ना अंकल, उनसे हम ले के आए चीज़ें। तो ज़रा मैंने शॉपिंग की है, पैसे तो काफ़ी उड़ गए, लेकिन एक और आपको चीज़ खा देता हूँ कि सेंटिनेंट आ गया। आप सोच रहे होंगे कि हमारे जो यूना फॉल्स थी वो कहाँ गई। वो यार हमने ना मुश्ताक एक अंकल है, उनको हमने वो शौक करते हैं इन चीज़ों का, उनको हमने दे दी। तो उसके भी पैसे आ गए थे, तो उसके ज़रा पैसे आए हुए थे। मैंने कहा थोड़े से और पैसे डाल दें और फिर बस कुछ और ले आए। तो पहले अब मैं कहाँ से शुरू करूँ। एक तोते का हमारे पास पेयर आया, एक बहुत न्याप तोते का, और एक हमारे पास जो है कबूतर का पेड़ है। लेकिन अब ना मेरा यही मसला बन गया कि जो ऊपर वो है ना चीज़, जो सीक्रेट बर्ड है हमारा सीक्रेट, ये जो है ना चीज़, ये चीज़ और ये चीज़, ये दोनों चीज़ें ना बैन है और उनको दिखाने से मसला हो सकता है। लेकिन आज मैं आप लोगों को ये सारी चीज़ें रिवील कर दूँगा, दोनों चीज़ें रिवील करने वाला हूँ मैं। तो आपने अभी मैं व्लॉग में करूँगा क्योंकि व्लॉग तो ज़्यादा लोग देखते नहीं हैं, लेकिन शॉर्ट्स ज़्यादा देख लेते हैं लोग। तो अभी व्लॉग में भी करता हूँ, उसमें भी करता हूँ। पहले रिवील कर दूँ जो हमारा सीक्रेट बर्ड था, उसको पहले मेरे ख्याल से रिवील कर देना चाहिए। फिर नया सीक्रेट बर्ड दिखाऊँगा, फिर नया आपको कबूतर दिखाऊँगा, फिर आपको आखिर में जो सबसे हमारी प्यारी जो है वो दिखाऊँगा। ले आते हैं यार लाइसेंस की, यार हमारी अभी बात हो रही है। तो लाइसेंस इंशाल्लाह हमने बनवाना है और बनवा लेंगे यार, तो कोई टेंशन नहीं लेनी, टेंशन वाली बात नहीं है। और मेरे नाना है ना, मेरे नाना को भी इन चीज़ों का ज़रा शौक़ तो नहीं है, मतलब शौक़ तो नहीं कह सकते, शौक़ भी है क्योंकि मेरी भी उनको काफ़ी शौक़ है। तो इसलिए ना नाना कह रहे थे कि ना अगर रखने हैं ना आपने तो सही करके रखो, इस तरह ना रखो कोई मसला ना हो जाए। क्योंकि ज़रा ना वो असूल पसंद आदमी का, आपको समझ आती है बात क्या होती है, ज़रा असूल पसंद आदमी है वो। इस पे चढ़ा वो और काम चेक का नेस्टिंग बॉक्स वाले मुंह के साथ है, कल है ही नहीं मेरे अंदर, कहाँ चले गए। और यार ये चेक करें कितना ब्लॉक ने खा लिया, इतना सा बच गया। शुक्र बीट के ऊपर नहीं पाऊँ आगे चप्पल पहन के, तो इधर रखता हूँ और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिस्मिल्लाह पढ़ लेनी चाहिए जब भी कोई काम करते हैं आपको, तो बता दूँ। और यार ये जो है ना, ये भी हमने बदलवाना है। और ये बहुत हाय हाय, देख रहे हैं क्या मेरे साथ हो रहा है। सुकून नहीं है, सुकून नहीं है। पता चला है क्या है, जिनको नज़र आया है उनको आया है, जिनको नहीं आया। ये है इंडियन ग्रीन नेक का एक पेयर, और ये पैरेट्स पाकिस्तान में बैन है। मुझे पता है, मैं वाइल्ड लाइफ पे मैं ना दिल से मतलब वाइल्ड लाइफ की इज्जत करता हूँ, जो वाइल्ड लाइफ में काम करते हैं। मैं इस तरह का बंदा नहीं हूँ क्योंकि आपको पता है मैं ना काफ़ी उस तरह का, मतलब मैं बेशक बच्चा हूँ लेकिन मैं काफ़ी अवेयर बच्चा हूँ, अवेयरनेस मुझे काफ़ी है और जानवरों से मेरा शौक़ है। मेरा चैनल है इसलिए तो बनाया हुआ चैनल, ताकि आप लोगों को मैं अपना यूनिक शौक़ दिखा सकूँ कि एक घर के अंदर मैंने अपना शौक़ पाला हुआ है। तो ये शौक़ आपको दिखाने के लिए मैं सारा कुछ कर रहा हूँ, लेकिन ये चीज़ें बैन है तो अब कोई मसला नहीं है। इसका हमने लाइसेंस बनवाना है। मेरे नाना का आपको बता दी, ज़रा असूल पसंद आदमी है, समझ तो गया होंगे मैं क्या बात कर रहा हूँ। तो उन्होंने अभी बात की है, पता चल गया कहाँ से लाइसेंस बनता है, वो सारा कुछ जो है ना हो जाएगा। एक और आपको मैं
सोच रहा हूँ कि लुक दे दूँ दोबारा एक और। दिखते नहीं है, ब्रीडिंग करने लगे। जून में इनका ये मौसम होता है, तो इस वजह से ये ज़्यादा बाहर नहीं आते। नज़र आ रहे? हाँ, इतने अच्छे आ रहे नज़र माशाल्लाह। देखा है कितना हेल्दी। और जो भी भाई कह रहे हैं आपने इनको क्या किया हुआ है ये हो। एक और मैं आपको अभी साइंटिफिक तो नहीं कह सकते इसको, एक और रीज़न बताता हूँ। तू तो ज़रा आ जा यार, मेरे बैठ तो जाओ से। बात ये है कि जो ये चीज़ें ना ये चीज़ है ना, ये तो अब बहुत ज़्यादा जब पिंजरे में रहेगी ना तो ये होगी कैप्टिव। इसको छोड़ेंगे ना तो ये कैप्टिविटी में पैदा हुई है, तो उसको बाहर छोड़ेंगे। तो जिनको कैप्टिविटी नहीं पता, आसान लफ्ज़ों में समझा दूँ, पिंजरे में पैदा होने वाला परिंदे को, परिंदे नहीं किसी भी चीज़ को, जानदार चीज़ को कैप्टिव बर्ड, कैप्टिव एनिमल या कैप्टिव फिश, इन नामों से उनको जाना जाता है। आसान अल्फाजों में आप ये भी कह सकते हैं यार ये परिंदा ना पिंजरे में पैदा हुआ है, तो उसको अगर बाहर छोड़ेंगे ना, इसको भी उड़ना नहीं आता ना कुछ और करना आता है, बाहर इसको बिल्ली खा जाएगी। ये सीधी बात आपको मैंने समझा दी हम लोग में उर्दू में। जो लोगों को इंग्लिश नहीं समझ आती उनके लिए मैंने सही करके एक्सप्लेन कर दिया, समझ आ गई। इसको अगर छोड़ें हम अभी आज़ाद करें तो इधर से उड़ेगा, उधर जाएगा बिल्ली के मुँह में। इसको भी ये होता है ये मेरा घर है, वो मेरा नर्सिंग बॉक्स, मेरा कमरा है। तुम लोगों ने चुप होना नहीं होना। अभी तुम लोगों ने आवाज़ सुना दी, वो मैंने तुम लोगों को रिवील करना है। और मैंने लड़ो ना, अभी बताता हूँ क्या चीज़ है। ये जो बदमाशी कर रही है ना, मेल फीमेल पूरा पेयर है माशाल्लाह। इनको मेरा ध्यान जा नहीं रहा व्लॉग की तरफ, इसको ही देखे जा रहा हूँ। तो ना तो इसको अगर छोड़ेंगे, इसको ना दाने का पता है ना कुछ और। वाइल्ड लाइफ वालों, आपकी बात भी सही है, ये चीज़ें पाकिस्तान में बहुत कम होती जा रही हैं। पहले ये लोकल थी, आम ऐसे उड़ते उड़ते दिख जाती थी, अब नहीं दिख रही। सही बात कर रहे हैं आप लोग। पहले मैं सोच रहा हूँ यार जो फिगर है ना ये ज़्यादा प्यार है, मतलब बहुत ये भी बहुत अच्छी है। तो मैं सोच रहा हूँ पहले वो दिखा दे, तो फिगर है बड़ी चीज़ है। तो बाद में और आप सेटअप ज़रा हमने चेंज किया थोड़ा बहुत, आपको मैं अभी सारा कुछ समझाता हूँ। ऐसी की तैसी तैसी जी भी यार इसने काम किया, मुझे समझ नहीं आ रही है। उतर जाए बस अब। 1 2 3 रिवील टाइम। 1 2 माशाल्लाह 3 गो। और ये है प्लम हेड, इनको कहते हैं प्लम हेड पैरेट्स। और ये जो है ना हमारे पास माशाल्लाह से पूरा पेयर है। इधर से आपको दिखाता हूँ, ये जो है हमारे पास पूरा पेयर है, ये देख रहे हैं। ये इनकी आपको मैं आगे से इधर से शक्ल दिखाता हूँ। ये वीडियो में इतने प्यारे नहीं लग रहे, मुझे पता है, असली में ये बहुत खूबसूरत है। ये देखें, ये जो है मैं बताता हूँ, वो फीमेल है और ये मेल है, ये पूरा पेयर है। ये देखें कितना प्यारा है। व्हील कर दूँ फिर बताता हूँ। महफूस है यार ये। और पहले इधर यूनाफॉल होते थे, यूनाफॉल चले गए, इसके अंदर सेंटिनेंट आ गए। इसके अंदर ये दोनों शिफ्ट कर दिया, हमारा रेसर जैक और ये हमारा लक्का। बीच ये ऐसे मैंने हाथ पता क्यों रखा हुआ, बीच में एक पिंजरा, उसके अंदर बहुत चीज़ें, और इसके अंदर हमने सेंटिनेंट रख दिए। अभी इसके साथ ना हमने एक अंकल से बात कर ली है, वो उनकी
किंग का पेड़ आया हुआ था, लेकिन मेरा ना वो वाले कबूतरों में दिल आ गया था। और अंकल कह रहे थे किंग आते रहते हैं, और वो जो कबूतर है ना वो इतने नायाब हैं, उनका शायद आपने नाम भी नहीं सुना होगा। और इतने महंगे और इतनी नायाब चीज़ है ना, आपने कभी देखी नहीं होगी वो चीज़। इतने नायाब कबूतर है, और ये जर्मन ब्रीड है, जर्मन ब्रीड है। ये ऐसी नायाब चीज़ है, आपने कभी देखी नहीं है ये चीज़। ये पकी होगी चीज़। ये बाकी हमारा ये वाला पूरा पिंजरा माशाल्लाह खुद ही उड़ गई, वो देखा चेक किया। ये हमारे सारे वो, ये हमारे न्यू एडिशन हमारे ये क्या कहते हैं इनको, प्लम हेड। हमारे प्लम हेड का पेड़, हमारा सेंटिनेंट का 1 2 3 गो माशाल्लाह। गो यार कहते हैं जर्मन ब्यूटी, वो कहते हैं जर्मन ब्यूटी कबूतर कहते हैं इनको। ये इनका मैं दोबारा नाम बोल दूँ, आखिरी दफ़ा तो नहीं मतलब, लेकिन जर्मन ब्यूटी ये इनका नाम है। और ये देखें, बस इनको एक दफ़ा देखें, ये जो है हमारे जर्मन ब्यूटी है। ये जर्मन तो है लेकिन ब्यूटी इनकी नाम में बिल्कुल परफेक्ट फिट होता है। जर्मन भी फिट होता है, लेकिन ब्यूटी इनके ऊपर इतना सूट कर रहे हैं ना नाम। इसको देखें, इसको कहते हैं ब्यूटी, पता है। ये देख रहे हैं, इसके मतलब हिसाब लगाएं। ये जो है ना ये इतनी, ओए गला इधर चेक किया, कट से ऐसे पड़ गया है। अच्छा यार इधर पता नहीं, अच्छा चलें छोड़ें। बात क्या है, ये जर्मन ब्यूटी अभी इतने नायाब हो गए। पहले तो बहुत आते थे, अभी पाकिस्तान के अंदर है ही नहीं किसी के घर में। ये आप देखिए, इतने 100 घर चेक कर लेना, मतलब 100 तो ज़्यादा हो गया, 50 घर चेक कर लेना, 50 में से 3 घरों के अंदर आपको ये नहीं मिलेंगे। चलो 100 घरों में चेक कर रहे हैं ना, उसके अंदर से 5 घरों में ये आपको मिल जाएंगे, बस ज़्यादा उससे नहीं मिलेंगे, क्योंकि है ही नहीं भाई पाकिस्तान में। ये चीज़ नहीं है पाकिस्तान में, बिल्कुल कहीं दिखेगी नहीं। बहुत नायाब चीज़ है ये। और ये प्लम हेड पहले तो बहुत आम होते थे, लेकिन ये भी बहुत कैटेगरी में आ गए। और बाकी ये हमारे सारा आपको मैं फुल टॉप व्यू दिखाता हूँ, टॉप व्यू। जैसे मुनाल में जाके लोग टॉप व्यू नहीं देखते, क्या टॉप व्यू दिखाऊंगा। ये आगे मनहूस, इसको तो उतरवाना है। अभी मैं घर जाके बात करता हूँ ज़रा, इसकी उतरवाना ही है, इसको नई वो लगवानी है, लेकिन अभी घर जाके मैं सीरियस बात करता हूँ। इसको ना अगले हफ्ते से पहले उतरवाएं। मनहूस कैसे बदला ले रही है, ओए हाय बाल देखें, ऐसे कर रहे थे यार। कोई नहीं, वैसे भी इतने सही तो थे नहीं व्लॉग। अच्छा जी, ये हमारे संख्या आ गए, सारा कुछ दिखा रहा हूँ आपको ना, कि आपको भरोसा हो जाए सब कुछ सही है। ये हमारा नायाब, वो करंट लगा है, वो करंट से नहीं लगता, वो लगा है नायाब। कहाँ नायाब है कहाँ भाई, हाँ ये ओए ओए कैमरे को काट गया भाई। हेलो नायाब, ओए कैमरे को, ओह कैमरा तोड़ देगा भाई, इससे तो धूल हो जाते हैं। ये हर वक्त गुस्से में रहता है, ज़रा पीछे कर लो ना इसको, भाई कैमरा काट लेगा यार ये तो। और ये बाकी पहले दिन का आपको पूरा व्यू दिखता हूँ, फिर बड़े केज का। ये हमारे जर्मन ब्यूटी आ गए, ठीक हो गया जी। ये चेक करें इनको, इनका ये भी हमने रख दिया कि इनको ब्रीडिंग करनी हो तो कर लें। ये मेरे सर के ऊपर आ गया यार, काम जा कर लें। ओए होए अच्छा जी, ये बाकी हमारी वो आ गई, डव्स आ गई, ये डायमंड डव्स। ये हमारी जो है रोज़ी आ गई, इसका हमने ये रोज़ी कोली कहते हैं ना इसको, तो इसका नाम हमने रोज़ी रखा है, रोज़ी। और ये जो है फीमेल है, इसका मेल जो है ना वो अंदर घुसा हुआ है। और बाकी ये हमारा जो है ना छुटकू तोता, ये ऐसी है, बस इधर ये बैठे रहते हैं। इसका ना अभी ना एक और तोता आ रहा है इसकी जैसा ही है, वो भी ना तो अभी आ रहा है, वो जब आएगा ना इंशाल्लाह आपको मैं दिखाऊंगा भी, उसको पकड़ के भी दिखाऊंगा। ये देख रहे हैं, ये जो है ना पूरा पैर था, इसका पैर मर गया था, लेकिन अभी इसका पैर आ रहा है। पता है इधर एक और इस तरह का ना इधर बैठा होता है, जब ये ज़रा उसको भूख लगती है इधर होता है ना, ये सेंटिनेंट इधर पहले सेंटिनेंट पड़े होते हैं ना,
तो इधर ये देख रहे हैं हल्का हल्का नीचे दाना नज़र आ रहा है आपको, ये हल्का हल्का पड़ा हुआ है। इधर से आके चुप के तो फिर उधर भाग जाते हैं, वो दरख्तों में बैठा होता है। तो अभी इसके लिए भी इंशाल्लाह वो पकड़ेंगे, अगर नहीं पकड़ा गया तो इसके लिए ले आएंगे, वो तो कोई मसला नहीं। बाकी ये है, और ये हमारे सेंटीनेट हो गए। सेंटीनेट के लिए हमने एक कबूतर और जो है ना, ये हमने पहले इसके साथ छोड़े, तो ये कर रहे हैं दोनों लड़ाई एक दूसरे को, वो इसको मारे तो हमने इसको अलग कर दिए, क्योंकि ज़रा पट्ठे ये भी बड़े नहीं हुए, बड़े होते हैं ना इनकी इतनी सी चोंच हो जाती है, उनकी आंखें जो है ना फुल रेड हो जाती हैं। अभी तो ये बच्चे हैं पट्ठे, ये भी बड़े होंगे, और जब बड़े होंगे ना तो इनके साथ छोड़ेंगे। अभी ज़रा बच्चे हैं, ये इसको ना मार रहे हैं। तो हमने इधर से पिंजरा उठाया, वो देखे ना खाली खाली जगह, जैसे उठा कर तो हमने उसको साफ़ किया, फिर उसके अंदर वो डाल दिया। तो बाकी ये हमारी जो है पेट कॉलोनी, बाकी ये हमारा जो है सीक्रेट पेट आज रिवील हो गया। ये भी ब्रीडिंग का सीज़न है, जून जुलाई इनका होता है ब्रीडिंग सीज़न। तो अभी इनका ज़रा इनको छेड़ेंगे नहीं ज़्यादा अंदर, वरना बाहर ही थे हर वक्त होते। अभी ज़रा अंदर घुस के इनको ज़रा छेड़ना नहीं है, वरना सर डिस्टर्ब हो जाती है इनकी मीटिंग करते हैं, वो तो डिस्टर्ब हो जाती है। ये देखें ये सारे हमारे, ये हमारे माशाल्लाह से वो क्या कहते हैं इनको प्लमेड। बाकी तो आपको पता है सेंटेंस करें, सब्सक्राइब करें और अल्लाह हाफ़िज़, बाय बाय। तो आपने भाई आखिरी में, और इसकी शॉर्ट भी बना दूँगा लीगल पेट्स की, और एक और मैं शॉर्ट बनाऊँगा। इसके अंदर मैं आपको अपनी गेटर की फीडिंग करके दिखाऊंगा, गेटर कैसे फीडिंग करता है। तो उसकी मैंने आपको फीडिंग दिखाई नहीं कभी ऐसा, क्योंकि आपको लगता होगा वो सिर्फ पैलेट्स तो ज़ाहिर सी बात ही नहीं खाता, लेकिन सिर्फ ड्राइड फीड ड्राइड स्टिम्स ही खाता है। लेकिन उसके वो तो उसकी वैसी डाइट है असली, उसकी आपको मैं कल नहीं बल्कि कल उसका फास्टिंग है, फास्टिंग डे कल उसका। फास्टिंग का ये मतलब होता है, ये ना इनकी फास्टिंग कराने, रोज़ा जिनको नहीं पता फास्टिंग क्या होती है, फास्टिंग का मतलब होता है रोज़ा, तो इनका भी रोज़ा रखवाते हैं, वरना ये ज़्यादा खा लेती है और ये ना फिर इनका पेट भर जाता है ना, तो नीचे जब आती है ना, नीचे मछलियाँ ना ऐसे यूँ करके बैठ जाती हैं, यूँ करके जब बैठती है ना तो इनका पेट नीचे रखते हैं, तो ऑक्सीजन इनको ना, कुछ मछलियाँ होती हैं ऊपर आके सांस लेती हैं, ठीक है, उनके ऊपर सांस ली जाती है, फिर वो आहिस्ता आहिस्ता करके कम उनकी वो हो गए तो ख़त्म हो जाती हैं। तो अब लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, और उसको मैं फीडिंग आपको कल दिखाऊंगा, क्योंकि आज इसको कल नहीं बल्कि परसों दिखाऊंगा, संडे वाले दिन, क्योंकि अभी कल उसकी फास्टिंग कराएंगे, तो इसलिए इस तरह उसकी फास्टिंग तोड़ नहीं सकते। तो बस लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, और अल्लाह हाफ़िज़। और भाई बहुत मज़े की 2 शॉर्ट्स आने लगी हैं, एक तो इनकी बनाऊँगा, और एक हमारे पास न्यू एक और पेट भी आया हमारा अंदर, वो है मछली एक न्यू आई है, वो भी बहुत नया सब कुछ। आपको 3 अभी शॉर्ट्स आएंगे बहुत मज़े की, कल परसों आपने एक्टिव रहना है। तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, और इस वीडियो में ना काफ़ी सारे लाइक्स आने चाहिए पहले